नमस्ते दोस्तों, मैं आनंदी छाजेड़ आपको उकाली करना सिखाऊंगी। उकाली करने के लिए 1 गिलास पानी, आधी गिलास दूध, 1 चुटकी काली मिर्च, 1 चुटकी चाय का मसाला, 1 चुटकी सूट का पाउडर, 2 चम्मच आका धनिया, 1 चम्मच बिराली, 2 चम्मच मिश्री। अब चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। पहले हम 1 गिलास पानी डालेंगे। अब उसमें सारे इंग्रेडिएंट्स एक एक करके डाल देंगे। आका धनिया, सूट का पाउडर, बिराली, चाय का मसाला, काली मिर्च का पाउडर, और मिश्री। अब इसको पानी जब तक आधा ना हो जाए तब तक इसको अच्छे से उबलने देंगे। देखिए अब पानी ऑलमोस्ट आधा हो गया है। अब इस समय हमें आधी गिलास दूध डालनी है। अब इसे थोड़ी देर उकलने देना है। उसके बाद हम इसे छान कर ले लेंगे। ये देखिए इसे उबाल आ गया है। हम इसे वापस सिम में 1 मिनट के लिए काढ़ लेंगे। देखिए 1 मिनट तक उकल गया है। अब हम इसे गैस बंद कर देंगे और छन्नी से छान कर ले लेंगे। ये देखिए मैंने छान कर ले लिया है। ये हमारी उकाली रेडी हो गई। ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है। सर्दी हो, जुकाम हो तो ये उकाली करके पीना चाहिए, जल्दी ठीक होता है। इसे गरम गरम ही पीना है तो ज़्यादा असरदार होगा। आपसे ज़्यादा गरम नहीं पिया जाता तो थोड़ा थोड़ा ठंडा करके, लेकिन कोशिश करें कि थोड़ा गरम ही पिएं। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। थैंक यू सो मच।